जबत है विपुल परिमाण बेआईन कोरेक्स नामक बेआईन कफ सिरप रखि अभियोग में जयपुर लिंगराज नगर में औषध दुकान मालिकों घरे चढ़ऊ होती। ड्रग्स इन्स्पेक्टर नेतृत्व में एक टीम जयपुर सहर लिंगराज नगर एक घर और दुकान में चढ़ऊ करते। ए कोरेक्स जयपुर में बिक्री करा जाउथला। घटनास्थल में सदर थाना अधिकारी समेत टाउन पुलिस उपस्थित अच्छा। तेबे पुलिस दुकान मालिकों अटक रखी पचरा उचरा करुछि।